नमस्कार दोस्तों, वीटी ब्लॉग्स में आपका स्वागत है। और आज हम आपको दिखा रहे हैं कि कॉकटेल के बच्चों को हैंड फीड कैसे कराते हैं। ये हैं हमारे कुछ कॉकटेल्स। अभी इनको हम हैंड फीड कराएंगे। तो अभी हम इनके लिए खाना प्रिपेयर कर रहे हैं। अभी ये जो फार्मूला है ये इनका हैंड फीडिंग फार्मूला है, इसको सुप्रीम बोलते हैं। सुप्रीम हैंड फीडिंग फार्मूला है। और ये गर्म पानी है, थोड़ा सा गर्म पानी लेके हम उसमें थोड़ा सा सुप्रीम हैंड फीडिंग फार्मूला मिलाएंगे। इसको हम मिला के अच्छे से एक पेस्ट की तरह तैयार करेंगे। हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। हमें 1-2 मिनट वेट करना है इसको मिक्स करने के बाद, और क्योंकि ये थोड़ी देर बाद ये धीरे धीरे करके पानी सोखता है और थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो हमें कोशिश करनी है कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना हो। और इस फूड का टेम्परेचर जो है वो लगभग 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए। बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो भी वो बच्चों को नुकसान कर सकता है, उनकी क्रॉप जल सकती है। और बहुत ज़्यादा ठंडा होगा तो वो खाना पचेगा नहीं सही से। तो हमको ये ध्यान रखना है कि इसका टेम्परेचर 40 डिग्री के आसपास हो। आपको अब इस खाने को अच्छे से हिलाना है और आप देखेंगे कि धीरे धीरे करके गाढ़ा होगा। आपको 1-2 मिनट तक ये इसको वेट करना है। और उसके बाद अगर ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा अगर आपको लगे तो इसमें थोड़ा पानी मिला सकते हैं आप दोबारा। तो आप इसको अच्छे से हिलाएं और 1-2 मिनट वेट करें। तो अभी मेरे पास इस बॉक्स के अंदर 4 कॉकटेल के बच्चे हैं। तो एक बार में मैं 2 बच्चों को निकाल के उनको पहले खाना खिला के और फिर नेक्स्ट 2 को खिलाता हूँ। अब ये 2 बच्चे मैंने निकाल लिए हैं नेक्स्ट बॉक्स से। आप देख सकते हैं ये खाना भी मांग रहे हैं। अभी हम खाने को ठीक से प्रिपेयर कर लेते हैं एक बार। आप देख सकते हैं खाने की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से होना चाहिए, लगभग इतना गाढ़ा ये होना चाहिए। अभी हम इस खाने का टेम्परेचर चेक कर रहे हैं। मैं इसके लिए अभी फिंगर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। इस खाने का टेम्परेचर लगभग 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए। अगर आपको हैंड फीडिंग में एक्सपीरियंस कम है और आपको टेम्परेचर में कंफ्यूजन हो रही है तो आप थर्मामीटर का यूज़ कीजिए। उसमें आपको एग्जैक्ट टेम्परेचर मालूम पड़ जाएगा, वो आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा। अब ये खाना बिल्कुल रेडी हो गया है इनको खिलाने के लिए। इन बच्चों को खाना खिलाने के लिए हम सिरिंज का इस्तेमाल करेंगे। सिरिंज फीडिंग एक बहुत ही ईजी तरीका है हैंड फीड कराने का। पैरेट बेबीज़ को हैंड फीड कराना काफ़ी इजी और सेफ़ है अगर आप हैंड फीड कराते समय कुछ बातों का ध्यान रखें। आप देख सकते हैं किस तरीके से सिरिंज को देखकर खाना मांग रहे हैं। इनको आदत है सिरिंज के थ्रू खाना खाने की, इसलिए जैसे ये सिरिंज देखते हैं तो इस तरीके से बिहेव करते हैं। आपको कॉकटेल के बेबी को कुछ इस तरीके से होल्ड करना है। अपने लेफ़्ट हैंड से आप कॉकटेल के बेबी को होल्ड कीजिए कुछ इस तरीके से, और अपने राइट हैंड में आप सिरिंज को रखें और फीड कराएं। खाना खिलाते समय आप सिरिंज को बहुत ज़्यादा तेज़ प्रेस ना करें। सिरिंज को उसी स्पीड से प्रेस करें जिस स्पीड से पैरेट बेबी खाना खा रहा है। अगर आप बहुत ज़्यादा तेज़ प्रेस कर देंगे एक साथ तो खाना उसकी सांस में नली में जा सकता है और बच्चे को नुकसान हो सकता है। सेम इसी तरीके से अब हम इस दूसरे बच्चे को फीड कराएंगे धीरे धीरे। अगर खाना थोड़ा बाहर गिर जाता है तो आप उसको क्लीन कर सकते हैं टिश्यू पेपर के साथ, इजीली क्लीन हो जाएगा। हम इन कॉकटेल बेबीज़ को अराउंड 10 ml एक बार में फीड कराते हैं और हर 4 घंटे के इंटरवल में इनको फीड कराते हैं, दिन में 4 से 5 बार। इस तरीके से आप भी अपने पैरेट बेबीज़ को ईज़िली हैंड फीड करा सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।